हेलो एवरीवन। तो आज की इस वीडियो पे हम बात करेंगे बेनाड्रिल के बारे में। बेनाड्रिल एक कफ फार्मूला है जो कि मुख्य रूप से खांसी के लिए, सर्दी के लिए और गले में खराश के लिए बनाया गया है। साथ ही साथ कई लक्षणों में इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि छींक आना, आंखों से पानी आना या फिर गले में खराश, सर्दी या नाक का जाम हो जाना। ऐसे लक्षणों में इसका यूज़ कर सकते हैं। 12 साल से बड़े इसको 2 चम्मच यूज़ करेंगे एवं छोटे लोग उसको 1 चम्मच यूज़ करेंगे। तीनों टाइम इसको आप यूज़ कर सकते हैं।